अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको एक दरवेशी नुस्खा बता रहे हैं। उम्मीद करते हैं आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। जिन हज़रात को खांसी हो और खांसी से आराम ना आता हो, उनके लिए ये दरवेशी नुस्खा है। जो इस्तेमाल करेगा उसका अपना ही फ़ायदा होगा। 3 चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। नंबर 1 अदरक, नंबर 2 लीमू जिसे नींबू पंजाबी में कहा जाता है, नंबर 3 शहद। ये 3 चीज़ें आपने मिक्स करनी है। कैसे करनी है? अदरक को कूट कर उसका पानी निकालना है। कम अज़ कम 1 चम्मच हो उसका पानी अदरक का, और 1 चम्मच ही नींबू का पानी हो, 1 चम्मच ही शहद हो। ये तीनों चीज़ें आपने मिक्स करनी है। मिक्स करने के बाद इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है? रात को सोने से पहले, जब आपने सोने की तैयारी करनी हो, उससे पहले आपने ये तीनों चीज़ों का जो मरकब है, ये 1 चम्मच हो या 2 चम्मच हो, इसको पहले अच्छी तरह मिक्स करके इसको आप पी लें, और पीने के बाद आप सो जाएं। उसके बाद ये जो मरकब तैयार किया है, इसको पीने के बाद आपने कोई चीज़ खानी पीनी नहीं है, ना पानी पीना है, ना कोई चीज़ नहीं पीनी। तो फिर आप चंद दिन ये इस्तेमाल करें, इसके बाद उसका रिज़ल्ट देखें, आपको खांसी से निजात मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आएगी। मेरे चैनल पिंड दी हिकमत को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।